राजीव झा आप लोगों का फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो गाइस मैं ये बता दूं कि आज जो है हम जो है मतलब ये बोया माइक सबको पता होता है आप लोगों को, ये देख लीजिए बोया माइक। तो आज जो हम इसकी अनबॉक्सिंग करने वाले हैं क्योंकि कुछ जो है मतलब ऑडियंस कमेंट कर रहे थे कि आपका जो है भैया आवाज सही नहीं आता है। तो वैसे मैं ब्लूटूथ माइक यूज करता हूँ, तो इस वजह से जो अब जो है मेरी आवाज की क्वालिटी जो ऑडियो क्वालिटी जो आपको वीडियो में अच्छी मिलेगी। तो फाइनली मैं इसे जो है मंगवा चुका हूँ। ये मेरे पास लगभग 8 या 9 दिन में जो है पहुंच गया है। तो वैसे मैं बता दूंगा ये जो है मेरे पास स्पीड पोस्ट से आई है, इंडियन स्पीड पोस्ट से। तो गाइस वैसे तो एक्चुअली आपको काफी सारी जो है बोया M1 माइक के ऊपर जो आपको वीडियो मिल जाएगी, बहुत सारे यूट्यूब के ऊपर मिल जाएगी। बट गाइस मैं जो इसकी अनबॉक्सिंग करूंगा और जो मैं इसके बारे में आपको फैक्ट्स बताने वाला हूँ, वो मैं गारंटी देता हूँ कि आज से पहले आपने YouTube पे कभी भी नहीं देखा होगा, ना ही सुना होगा। क्योंकि तो आज मैं आपको कुछ इसकी जो है खास टेक्निकल स्पेसिफिकेशन बताऊंगा कि मतलब इसमें जो जो फंक्शन है वो क्यों दिया हुआ है, टेक्निकली मैं बताऊंगा और मैं टेक्निकली जो कुछ आप लोगों को प्रूफ भी दिखाऊंगा। तो बने रहिए हमारे वीडियो के साथ। तो चलिए गाइस इसे जो हम फाइनली ओपन कर लेते हैं। ये देख लीजिए ये डब्बा जो है, तो इसे हम ओपन कर लेते हैं सीजर की मदद से। तो गाइस ये सबसे ऊपर जो है ये मेरा कोई बिल नहीं है, तो है मतलब ये मुझे गाइस ये फाइनली जो है बोया लाइब्रेरियन माइक्रोफोन, ये कुछ ऐसा जो है डब्बा अंदर से आ चुका है। तो इसे गाइस जब हम ओपन कर लेते हैं, ये देखिए मैं अंदर बड़ा अच्छा सा ये इसको कैरी करने के लिए जो है पाउच मिला है हमें साथ में, और ये इसका जो है यूजर मैनुअल है और ये नोटिस वगैरह है। तो बस डब्बा में और कुछ खास नहीं है। तो गाइस चलिए अब हम इसे जो है देख लेते हैं। तो ये हमारा ये कुछ नहीं है, बस ये दिमाग वगैरह ना लगे सिलिकॉन का। तो ये हमारा जो है काफी अच्छा वेट है इसमें। ये हमारा माइक का ये हो गया, और ये हमारा जो है ये जैक वगैरह दिया हुआ है, और ये बैटरी है इसके अंदर। तो चलिए इसे देख लेते हैं क्या है इसके अंदर। इसे मैं ओपन कर लेता हूँ। तो गाइस ये देखिए इसके अंदर जो है ये जैक दिया हुआ है कि मतलब ऐसा अगर आपके पास है ये मतलब आप एम्पलीफायर वगैरह में यूज कर सकते हो इस जैक के थ्रू जो है। और ये जो है क्लिप करने के लिए दिया हुआ है, बड़ा ही अच्छा है। ये थोड़ा हार्ड है बट सही है, मेटल का, ये प्लास्टिक नहीं है। और ये जो हमारा पॉप कवर दिया हुआ है, पॉप कवर जो कि नॉइज को जो है रिड्यूस करता है। और इसकी वायर जो है इसकी लेंथ लगभग 6 मीटर के आसपास है, 6 मीटर के आसपास, क्या 6 मीटर ही है। और ये देखिए इसे मैं जरा खोल लेता हूँ। तो गाइस ये अच्छी खासी लंबी है, सही है। ये यहाँ पे इसको जो है, तो ये देखिए बड़ा ही अच्छा लंबा है वायर। और ये हमारा माइक हो गया। ये जो है इसमें जो है आप आसानी से जो है मतलब इसको जो है हम लगा लेते हैं। तो इसे हमें सेट करना होता है। तो ये हम एक्चुअली सेट कहाँ पे करेंगे देख लेते हैं। ये 2 नंबर पे दिखा रहा है, तो ये तो थोड़ा बड़ा वाला लग रहा है, पता नहीं ये क्या है, कैसे होगा। तो खैर मैं इसे देख लूंगा बाद में ये क्या है। और ये जो इसका पॉप कवर ये इसमें हम डाल लेते हैं ताकि ये हमारा जो नॉइज को रिड्यूस करे। तो ये हम इसमें लगा लेंगे। ये जा नहीं रहा, मैं इसे लगा लूंगा। और ये हमारा बैटरी है इसमें यूज करने के लिए। तो गाइज मैं आपको बता दूं कि जो मैं अभी आपको बता रहा था कि मैं आपको कुछ इसकी ऐसी टेक्निकल बातें बताऊंगा जो कि आपको आज से पहले कभी भी YouTube के ऊपर ये चीजें नहीं बताई गई है। तो ये मैं आपको स्पेशली बताऊंगा। तो गाइज मैं यहाँ पे बता दूं कि इसकी वायर जो है ये इतनी लंबी क्यों है, क्या रीजन है इस वायर का लंबी होने का, और ये क्यों दिया गया है साथ में। तो गाइज मैं बता दूं कि इससे पहले जो है मैं एक माइक मंगवाया था 250 में। तो उसकी वायर जो थी लगभग वो 1 मीटर के आसपास थी। तो मैं उसे काट के वायर में सोल्ड करके थोड़ा लंबा कर दिया था, फिर जाके अपने मोबाइल से कनेक्ट किया था।
तो वो उसमें आवाज क्लियर नहीं आ रहा था। तो गाइज इसमें सबसे तो पहले मैं ये बता दूं कि इसमें ये देखिए यहाँ पे जो है हम यहाँ पे सेल डालते हैं। मैं इसे अभी ओपन कर लेता हूँ। एक सेकेंड। तो ये देखिए यहाँ पे, ये देखिए गाइज यहाँ पे स्पेस दिया हुआ है, इसके अंदर हम सेल डालते हैं। तो गाइज एक्चुअली ये वायर जो लंबा है, तो ये जो आपको जो बोया का जो ये लेवलियर माइक्रोफोन है, इसका यही रीजन है, इसका वायर जो लंबा है, ताकि इसको करंट सप्लाई सही से मिल सके। इसके बीच में जो हम ये बैटरी डालते हैं, तो ये जो वायर इतनी लंबी है, तो मतलब ये इसका प्राइस इतना ज्यादा हाई क्यों है? मतलब ये भी तो बिल्कुल सिंपल सा, इसमें कुछ खास नहीं है। यहाँ पे जो माइक आपको 200-250 के माइक में यहाँ पे क्वालिटी मिलती है, वही क्वालिटी इसमें भी है। बट एक्चुअली ये पैसे जो लेते हैं वो इन चीजों का लेते हैं कि सबसे तो पहले यहाँ पे आप स्विच जो है कंट्रोल कर सकते हो। यदि आप DSLR में यूज कर रहे हो और स्मार्टफोन में यूज कर रहे हो, तो स्विच जो है ऊपर नीचे आप यहाँ से कर सकते हो, कंट्रोल कर सकते हो। तो गाइज यहाँ पे बैटरी लगाने का जो रीजन है, ये यही चीज है जो कि आपको मतलब ज्यादातर मैं भी वीडियो देखा हूँ इसके ऊपर, यूट्यूब के ऊपर, तो ये चीजें आपको नहीं बताई गई है। ये बैटरी हम यहाँ पे इसलिए डालते हैं ताकि इसमें जो इसका वायर जो लंबा है, तो इसमें करंट सप्लाई ये सही से जाए। ये वायर जो लंबा है, तो इसमें करंट सप्लाई सही से मिल पाए और ऑडियो क्वालिटी जो सही से आ पाए। इसी रीजन से इसमें जो ये बैटरी लगाई गई है। आप जनरली देखते होंगे कि 250-200 में आपको माइक मिल जाता और 1 मीटर वायर होता। अगर उसमें पॉसिबल होता तो लोग इसको आसानी से कट करके जो थोड़ा वायर को लंबा कर लेते, सोल्ड करके, फिर आसानी से यूज कर सकते थे। लेकिन गाइज मैं बता दूं कि यहाँ पे लिमिटेशन, आप 1 मीटर से ज्यादा जो है यूज नहीं कर सकते। अगर 1 मीटर से आप ज्यादा यूज करते हो, तो उसके लिए जो आपको इसमें पावर सप्लाई की ज्यादा जरूरत हो जाती है। इसमें थोड़ा पावर चाहिए होता है, नहीं तो आपका जो है माइक का ऑडियो क्वालिटी जो वो सही नहीं आएगा। इसी पावर को जो ये पूरा करने के लिए ये स्पेशल डिजाइन किया गया है इसमें, ताकि आप बैटरी डाल दो, बैटरी डालने के बाद जितना चाहिए है इसे पावर, वो पावर सप्लाई जो ये पूरा करती है, और साथ ही साथ ये स्विच भी जो हमारा काम कर जाता है। तो गाइज यही है इसमें, और कुछ खास नहीं। तो चलिए मैं इसे जो है गाइज मैं इसका ये तो आपको दिखा दिया हूँ, तो अब मैं इसकी थोड़ी सेटअप कर लेता हूँ, फिर मैं आपको जो है दिखाता हूँ और इसकी आवाज क्वालिटी भी चेक करके। फाइनली जो अपना ये बोया का माइक्रोफोन जो सेट है, और अभी जो मेरी ऑडियो है वो इसी माइक्रोफोन से है, जिसका अभी आपने अनबॉक्सिंग देखा है। तो गाइज अभी मैं थोड़ा सा आप लोगों से छोटा सा 1-2 मिनट जो है कुछ बातें कर लेता हूँ, कुछ शेयर कर लेता हूँ। तो इससे क्या होगा कि आपको मेरी आवाज की क्वालिटी जो है वो भी पता चल जाएगी। तो गाइज मैं यहाँ पे ये कहना चाहूंगा कि फाइनली जो है मेरे सब्सक्राइबर्स वो भी अब सही है, 111 हो चुके हैं। और ये मैं बता दूं आपको कि 111 जो है ये हमारा 1 महीने में हुआ है, क्योंकि मैं 2016 में हालांकि चैनल स्टार्ट किया था, बट मैं 1 महीने से रेगुलर हूँ अपने चैनल पे। तो काफी अच्छा लग रहा है, बहुत ही प्यार मिल रहा है यार। पहले तो मेरे मतलब कि मैं वीडियो डालता था तो मैं सोचता था यार कि यार व्यूज आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं, कभी 0 कभी 1। तो गाइज अभी क्या है कि अभी मतलब 7, 8, 9, 10, 20, 25, यहाँ तक कि मेरे किसी वीडियो पे 101, 89, 59 ऐसे अभी व्यूज मिल रहे हैं। तो अब मतलब व्यूज मिल जाते हैं, अच्छा लगता है कि चलो कम से कम यार जहाँ 0 था वहां से 4-5 मिल रहे हैं, तो थोड़ा अच्छा लगा। तो गाइज ऐसे ही जो आप अपना प्यार हमारे साथ बनाए रखिए और ऐसे ही जो है आप सपोर्ट करते रहिए। तो मैं जो है अभी मेरे चैनल पे खास करके गाइज आपको मतलब अच्छी वीडियो की जो सीरीज मिल जाएगी, मतलब हर तरह की मिल जाएगी। फन ढूंढो या फिर कोई काम की चीजें ढूंढो, वो भी मिल जाएगी। मतलब एवरीथिंग जो है ये अवेलेबल होगा हमारे चैनल पे। तो गाइज ऐसे ही मैं फिर से एक बार कहना चाहूंगा कि गाइज प्लीज ऐसे ही आप हमारा सपोर्ट करते रहिए। और अगर आप मेरे चैनल पे भी न्यू आए हैं या अभी फर्स्ट टाइम मुझे देख पा रहे हो, तो गाइज प्लीज यार एक तो सब्सक्राइब प्लीज यार कर लो यार, और साथ में एक लाइक तो बनता है यार, प्लीज एक लाइक भी कर देना। और सब्सक्राइब करने में यार कोई पैसे वैसे तो लग नहीं रहे, तो यार प्लीज सब्सक्राइब कर लो, और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक भी कर लो। तो गाइज यार ये फिर टाइम खराब करना हो जाएगा। तो जितनी अपनी काम की चीज थी वो मैं आप लोगों को बता चुका हूँ। तो चलिए गाइज फिर किसी अगले सीरीज में मिलते हैं, किसी अच्छी वीडियो में, किसी नए ट्रिक और नए टिप्स के साथ। और अभी मैं थोड़ा फन नहीं कर पा रहा हूँ, रीजन अभी मेरी थोड़ी तबीयत जो है वो खराब चल रही है। तो जैसे ही सही हो जाऊंगा तो फिर आप लोगों के साथ जो है थोड़ी फन वाली लुक में भी आऊंगा और फन भी करूंगा आप लोगों के साथ। तो वैसे तब तक के लिए इतना ही। लाइफ को एंजॉय कीजिए, मुस्कुराते रहिए, वंदे मातरम।